हेलो गाइस, एसजी इलेक्ट्रॉनिक प्रोजेक्ट में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, पोर्टेबल वायरलेस स्पीकर हम आज अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए ये किन किन कलर में आता है, इसका वे दिया। और फ्रेंड्स ये देखिए वायरलेस प्लेइंग टाइम 3 से 4 घंटे चल जाता है। फ्रेंड्स प्लेइंग यूएसबी स्टोरेज डिवाइस विथ माइक फॉर हैंड्स फ्री फ़ोन कॉल फंक्शंस स्प्लैश प्रूफ पोर्टेबल वायरलेस स्पीकर। तो चलिए फ्रेंड्स, ये कुछ पीछे का कुछ ऐसा इंटरफेस है, नीचे कुछ नहीं है फ्रेंड्स। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं। कुछ ये इस तरह से निकलता है फ्रेंड्स, इसमें कुछ नहीं है, हम इसको रखते हैं साइड में। तो फ्रेंड्स इसको निकालते हैं। तो फ्रेंड्स ये मिल जाता है आपको डेटा केबल, इसको भी रखते हैं साइड में। ये है मेन ब्लूटूथ स्पीकर, ये डिब्बा में अब कुछ नहीं, इसको भी साइड रखते हैं फ्रेंड्स। ये पोर्टेबल स्पीकर मेन ये फ्रेंड्स देखिए, ये प्लस ये कुछ ऐसा है। और फ्रेंड्स ये देखिए ये मेमोरी कार्ड लग जाता है फ्रेंड्स, और यूएसबी पेन ड्राइव और ऑक्स केबल, और यहाँ से चार्जिंग, और यहाँ से एलईडी लाइट। तो फ्रेंड्स कुछ ऐसा था। तो फ्रेंड्स ये तब भी लाइट वेट इसका है फ्रेंड्स, अच्छा है क्वालिटी का तब भी इसका। फ्रेंड्स मैं इसको मार्केट से परचेज किया हूँ 300 का, और ऑफलाइन मार्केट 300 का परचेज किया हूँ फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स इसकी साउंड क्वालिटी की बात करते हैं, तो चलिए मैं इसको साउंड क्वालिटी आपको दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स मैं मेमोरी कार्ड लगा रहा हूँ इसमें। फ्रेंड्स लगने के बाद इसको ओपन कर देता हूँ। फ्रेंड्स इसको पुश करने से ये ऑन हो जाता है। फ्रेंड्स अब मैं शांत हो जाता हूँ, इसका साउंड क्वालिटी सुनिए आप। Play by TS Card. फ्रेंड्स मैं इसको और वॉल्यूम तेज करता हूँ। आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो